LK इलेक्ट्रॉनिक शॉप में आपका फिर से आपका स्वागत है। मेरे पास देखिए कुक जोया का इंडक्शन का बोर्ड है, जिसका जो बार बार एजीबीटी ख़राब हो जाता है। उसके बाद एजीबीटी ख़राब होने का कारण देख सकते हैं, इसका पावर सप्लाई ब्लास्ट कर चुका है, देख सकते हैं। इसी कारण ये एजीबीटी बार बार शॉर्ट होता है, देख सकते हैं आप। देख सकते हैं कितना ये कैपेसिटर ख़राब हो चुका है, देख सकते हैं फट चुका है। इसी वजह से एजीबीटी बार बार फूक जाता है, देख सकते हैं कुक जोया का